गाइस सामान भी आ चुका है। तो गाइस आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में देखा था जो पार्ट्स बचे हुए थे रस्ट के वो निकाल दिए। इस वीडियो में आपको दिखाएंगे हम कितना टोटल सामान लाए RX 100 रिस्टोर के लिए। तो अभी दिखाएंगे आपको एक एक करके पार्ट। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जल्दी से जल्दी 1K सब्सक्राइब करने हैं गाइस। तो अभी आपको दिखाते हैं गाइस। अभी आपको दिखाते हैं गाइस कितने पार्ट्स हैं, कौन से पार्ट्स लाए। साइलेंसर घर पर है, तो अभी इसको दिखाते हैं हम कितने पार्ट्स हैं। गाइस साइलेंसर भी आ चुका है, पूरा न्यू साइलेंसर है गाइस। चेन कवर है और ये साइलेंसर अभी दिखाते हैं आपको। पहले सामान निकालते हैं। तो गाइज अभी हम पूरा एक एक पार्ट आपको दिखाने वाले RX 100 का रिस्टोर के लिए। ये सब पार्ट लाए गाइज RX। तो ये RX 100 इसको पूरा रिस्टोर करने वाले गाइज, आप देख सकते हैं। तो बस तो गाइस पार्ट 4 के लिए बस इतना ही। बाय।